સુરત શહેરમાં અકસ્માત અટકવાના નામ લઈ રહ્યા નથી એક પછી એક અકસ્માતમાં લોકો જીવ ગુમાવી રહ્યા છે ત્યાં ફરી એકવાર અકસ્માત સર્જાયો છે સચિન જીઆઈડીસી વિસ્તારમાં એક કંપનીના ગેટ પાસે સૂતેલા બાળક પર ટેમ્પો ચાલકે ટેમ્પો ચડાવી અઢી વર્ષના બાળકનું ઘટના સ્થળે જ મોત નીપજ્યું હતું માતા બાળકને લઈ કંપનીમાં કામ કરવા ગઈ હતી ત્યારે આ કમનસીબ ઘટના બની હતી સચિન જીઆઈડીસીમાં સાંઈનાથ સોસાયટીમાં બાળક સાથે પરિવાર રહેતો આવ્યો છે ટેમ્પો ચાલકની બેદરકારીથી બાળકનું મોત થયું હોવાના પરિવારના આક્ષેપ કર્યા હતા घटना हुई वो घटना मेरी घर वाली कंपनी जाती है ना कचरा तो पट्टी में काम करती थी बच्चों को लेकर जाती थी तो वो बच्चा सो गया था उसने गेट के पास सुला दिया गर्मी था चार बजे का समय था टेम पर खड़ा था टेम पर खड़े के बाद उसने ना हॉर्न बजाया ना बोला कि बच्चा हो तो उठा लो सीधा पीछा किया और पीछे वाला पहले चढ़ा दिया उसको कहाँ काम करते थे और क्या काम करते? वो कचरा पट्टी में काम करती थी मैं बुराना कंपनी में हेल्पर काम करता था मेरे को फोन आया फिर मैं गया भागते उधर जो लोग बच्चा को लाश मिला मेरे को क्या लगता है क्या कह रहे हैं आप क्या लगता है टेम्पो वाले की बेदरकारी टेम्पो वाले की तो है वो गलती सब उसको बताना चाहिए कि बच्चा वाला कंपनी कौन एक बच्चा उसमें जाना क्या बच्चा काम बच्चे वाली सब्डी ले जाती है हॉरिंग बजाना चाहिए बच्चे वाली कंपनी तो बताना चाहिए ना वो टाइम पर खड़ा था अचानक स्टार्ट करके पीछे कर लिया अंदर कर लिया कंपनी के तो कोई नहीं था एक रहता है सुपरवाइजर बाकी सब लेडीज काम करती है बच्चों को लेकर और ढाई साल का बच्चा था मेरा रहते हम लोग चरखारी स्थान में जिला